हर हर महादेव। आज हम अनार के विषय में बताने जा रहे हैं। अनार फल बहुत ही अच्छा है, त्रिदोषनाशक, आयरन से भरपूर, लौह से भरपूर यह फल है। इसका निरंतर सेवन करने से शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी जो है वह पूरी हो जाती है। इसका छिलका इसका बहुत गुणकारी है। इसके छिलके का हम पाउडर बना करके खांसी की दवा बनाते हैं। इसकी विधि है कि अनार का छिलका 100 ग्राम, छोटी पीपल 50 ग्राम, काली मिर्च 25 ग्राम, सबका चूर्ण करके सबके समान भाग में गुड़ मिलाकर गुड़ की चाशनी बना करके इसको बढ़िया से मिला करके और खूब बढ़िया सुंदर एक एक दो रत्ती की गोली बना लें। और गोली बनाने के बाद यह सूखी खांसी और टांसिल की बहुत ही गुणकारी औषधि बन जाती है। इसका नाम मरीचाज बटी है और इसको जो है हर 3-3 घंटे पर चूसने से गले का दर्द, गले का टांसिल, सूखी खांसी, बार बार खांसते आदमी वमन कर देता है, उल्टी कर देता है। इसके लिए यह बहुत ही अच्छी चीज़ है और यह बहुत ही गुणकारी है। इसका सेवन करें, लाभ लें। इसका नाम मरीचाज बटी है। हर हर महादेव।